हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं मालो नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। हंसते दिलों में गम भी है, हंसते दिलों में गम भी है, मुस्कुराते आंखों में नम भी है। दुआ करते हैं आपकी हंसी कभी कम न हो, दुआ करते हैं आपकी हंसी कभी कम न हो, क्योंकि आपके मुस्कुराहट के दीवाने हम भी हैं, क्योंकि आपके मुस्कुराहट के दीवाने हम भी हैं।